राम राम भाई सबको। मेरा नाम है शिखा। वेलकम टू माय फर्स्ट चुटकू व्लॉग। आज हमारा डे ऑफ था और दिन भी बहुत अच्छा था, सनी। तो हमने सोचा कहीं घूम के आते हैं, पर उससे पहले पेट पूजा ज़रूरी। खाना लिया, दोस्तों के घर पहुंचे और हमने अपनी भाभी जी और भैया जी के साथ बढ़िया कबाब खाया। उसके बाद हम निकल लिए अपनी डेस्टिनेशन की तरफ, जूते साफ़ किए। और इस डेस्टिनेशन के लिए हमको ट्रैक करते हुए जाना था, तो हम बढ़िया मज़े करते हुए एक साथ इस ट्रैक पे चल दिए। और मैं और मेरी भाभी जी जूज़ा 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 करते हुए बढ़िया मज़े करते हुए जा रहे थे। और ये बीच में साहिल और मैं पूकी, और हमने यहाँ के देवता को नमस्कार किया और पहुँच गए अपनी डेस्टिनेशन पे। इतने सुंदर व्यू के साथ चाय ना हो सकता है? ऑब्वियसली नॉट। हमने चाय पी, बढ़िया बातें की, क्वालिटी टाइम स्पेंड किया, कुछ कुछ किस्से और कहानियाँ याद किए। तो काफ़ी ही मज़ा आया हमें। फिर हमने सोचा मज़े बहुत हो गए, वापस चला जाए। और हमारी हालत खस्ता वापस जाते टाइम, क्योंकि चढ़ाई थी, बट हम जय माता दी करते हुए चल दिए। बाय बाय, सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग।